भाई कोई ऐसा नुस्खा बताओ जो कबूतर 10 से 12 घंटे उड़ जाए। तो भाई कबूतर आपने जितनी देर भी उड़ाना है उतनी देर उड़ जाएगा। 10 घंटे उड़ाना है, 12 उड़ाना है, 15 उड़ाना है, बिल्कुल उड़ेगा। लेकिन उसका सिर्फ एक नुस्खा है कि जितने घंटे कबूतर उड़ाओगे उसके डबल घंटे कर लो। उतनी मेहनत आपको कबूतर के नीचे करनी है। 10 घंटे उड़ाना है तो 20 घंटे कबूतर के नीचे बैठो। 12 घंटे उड़ाना है तो 24 घंटे कबूतर के नीचे बैठो। क्योंकि कबूतर सिर्फ ये नहीं कि उड़ा दिया और उड़ गया, उसके बाद में उतना ही टाइम उसकी संभाल में, रिकवरी में और उसकी एक एक चीज़ को देखने में लगता है।